बच्चों जय हिंद। संगवारी हो, मार्च महीना के पहली गुरुवार मा तुहर चंचल दीदी के जय जोहार। तो आवो आज मया प्रेम के रंग मा मुड़ सुद्धा नहा के मजा पावन बाल वाटिका के। जिहा रंग और गुलाल है, मिठाई के हार है और साल भर ले हमला ऐसने होली तिहार के इंतजार है। आवाज के विषय है समय के सही उपयोग करन। संगवारी हो, सियान मन कही थे कि समय ग्राहिक और मौत काकरो अघोरा नहीं करे। हाँ, तब बने जानकार मन यही बातला ध्यान में रखते और वो मन सफल होते। ऐसने कोनो जे मन दुकानदारी करे थे तब बेरा बेरा में अपन दुकान खोलो और बेरा बेरा में अपन दुकान बंद करो। दिन भर दुकान में रहना जरूरी है। दुकान कोई सुनना होइस ते गिराहिक तरक दीही। और संगी हो, उसने मौत घलो काकरो चेता के नहीं आवे। ले मेहा आ जाता होगा समारोह कही के, ये यमराज नहीं बतावे ते खुद अपन तबियत के ख्याल कर। बने बने खा और बने बाजूरा, अपन डहर आ और अपन डहर जा। ना काहू से दोस्ती और ना काहू से बैर, तब तुर जिंदगानी बढ़िया रही। उसने ये समय के कांटा हा 24 घंटा तुर तुर रेंगत रथे। कतको जोग बीत गए फिर कोनो ला पतच नहीं चला थे। यहाँ समय ला रोके के काकरो करा ताकत नहीं है। समय बहुत बलवान है। तभी तो चेतलग मन कही थे मनुज बलि नहीं होत है, समय होत बलवान। अर्जुन लूटे भीलनी, वही अर्जुन वही बाण। यहाँ राम और रावण ऐस, कृष्ण और कंस ऐस, यहाँ बने और गिनहा आ आ के चल दिस। यहाँ बड़े बड़े के चलते नहीं है, तब मुसवा के मन तरपी कहाँ ले चलही। तब तहु मन समय ला ध्यान में रखो कि हमला कब और कदे बेरा में का काम करना है तेला ख्याल करो। तब मैं तो कहूँ समय के सही उपयोग करो। समय लहूट के कभू नहीं आवे संगवारी हो। कतको झन कथे टाइम इज मनी, फिर मैं कहूँ समय ला नंगते ही अकल ने पैसा दे के घलो नहीं खरीद सको। समय अनमोल है, हमला जे समय मिले है ओकर सही उपयोग करन। समय ला सुत के झन बिताओ, समय ला बैठ के झन बिताओ, टाइम पास मत करो संगवारी हो। पल भर में जिंदगी के सांस उखड़ जही, मिनट भर में रेलगाड़ी छूट जही, 5-10 मिनट के देरी में परीक्षा छूट जही, एक दिन के देरी में किसान के फसल चौपट हो जही। हम सब झल्ला अपन अपन बेरा की चिन्हारी करना है। अभी देखे ना मंसूरी सिंह और सत्यभामा सीमन घलो पहुंच गए अपन बेरा में। अब बेरा के बात ला अपन गीत मा का कहा थे, बेरा के कर ले चिन्हारे। तो आवा सुनन ये गीत ला। Bye.
सही सही के तेरा दा पकड़ ले रही जाही दुरिया गमारी रही जाही दुरिया गमारी बेरा के कर ले चिन्हारी बैहा बेरा के कर ले चिन्हारी पूछैया लागे बाबूला अपने मिले ना कहूँ संगवारी मिले ना कहूँ संगवारी बेरा के कर ले चिन्हारी बैहा बेरा के कर ले चिन्हारी छूट जाही गाँव के मौहारी झपले बेरा के कर ले चिन्हारी बैहा बेरा के कर ले झपले बेरा के कर ले चिन्हारी बैहा बेरा के कर ले चिन्हारी। संगवारी हो तब अभी हमन सुनत रहिन गीत बेरा के करले चिन्हारी जिला स्वर दे रही से मंसूरी सिंह और सत्यभामा सिंह हां। ये गीत में समय की सुघर चिन्हारी है। संगवारी हो घात सुघर संदेश समाये है यह गीत में। संगी हो फागुन के तिहार रंग और गुलाल बर प्रसिद्ध है। ये तिहार में हम सब रंग और गुलाल में नहा डरथन फिर ये गुलाल हमार चमड़ी ला नुकसान पहुंचाते आंखी कान ला नुकसान पहुंचाते। तब मैं तो कहूँ कि कौन हो तुमन होली खेलत हो तब बने गुलाल में होली खेलो प्राकृतिक गुलाल में होली खेलो फूल के बने गुलाल में होली खेलो हमार पड़सा फूल से घलो गुलाल बनते ओकर से होली खेलो तब यही बेरा में यहूला जानाओ में लेके आहे रंग रंग के फूल और सुगंध। एकर वार्ताकार है शरद कुमार गुप्ता हा। तब सुनन ये वार्ताला। नाने संगवारी हो ये बात ल तो हमन जानते छन कि हमार जिंदगानी मा फूल और बाग बगीचा के महत्व सैकड़ों बछर से रहते आए है। रंग बिरंग के फूल ले भरपूर बगिया सब लोगन के मन ला मोह लेते। आज के भाग दौड़ भरे जीवन मा तनाव कम करे खातिर सिर्फ सुंदर बाग बगीचा ही एकमात्र जगह हावे। संझा के बेरा जब हम फुलवारी मा घूमे बढ़ जाथन तो हमर सब थकान दूर हो जाते और हम शांति और फरी फरी महसूस करथन। नान्हे संगवारी हो रंग रंग के फूल और ओखर सुगंध हम सब के जीवन ला सुख शांति और खुशहाली ले भर देते। आज हम ऐसने हेज फूल और ओखर सुगंध के विषय मा तुहर मन ले बात कर बोन। फूल के दुनिया मा सबले पहली नाम आते गुलाब फूल के। नोनी बाबू हो वही गुलाब जेन हा हमर देश के पहली प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के कोट मा हमेशा सुशोभित रहा है। नेहरू जिला गुलाब के फूल बहुत प्रिय रहीस। गुलाब के नाम सुनते ही हृदय मा एक सुंदर फूल के कल्पना साकार हो जाते। फूल के खूबसूरत दुनिया मा गुलाब एक खास स्थान रखते काबर कियेला सौंदर्य सुगंध और खुशहाल जीवन के चिन्हारी माने जाते। गुलाब के बिना कोई भी फुलवारी अधूरा माने जाते। गुलाब के अकेला पौधा अपन फूल ले वातावरण ला मनमोहक बना देते। मुगल काल मा गुलाब के फूल ला बहुत सम्मान मिलीस। बेगम नूर जहां गुलाब फूल के अब्बर शौकीन रहीस। अलग अलग रंग के गुलाब अलग अलग मौका मा भेंट करे जाते।
मित्रता जताए खातिर पीला, प्रेम प्रकट करे खातिर लाल, रिश्ता मा मिठास दिखाए खातिर और गुरु के प्रति सम्मान प्रकट करे बर सफेद और पीला गुलाब भेंट करे जात है। तुमन ल मैं बतावा कि खुशबूदार गुलाब ले गुलाब जल, अतर और ओखर पंखुड़ी ले गुलकंद भी बनाए जाते। दूसर खास फूल कमल हवे जेहर एक जल पुष्प है। जल में जन्म लिए के कारण एला जलज, पंकज, नीरज, अंबुज और अरविंद नाम ले भी जाने जाते। भारत में कमल के महत्व बहुत पुरातन काल से है। राजा महाराजा मन अपन निजी तालाब मा रमणीयता के लिए ओला कमल पुष्प से सजवावत रहें। ये फूल है रंग, आकार, प्रकार, खुशबू सबो बात मा सबले श्रेष्ठ है। कमल फूल ला राष्ट्रीय फूल की पदवी मिले है। दूसर फूल के तुलना मा कमल सौम्य, सुंदर और स्वास्थ्य वर्धक है। ये फूल है जौन तालाब या पोखर में खिलते ओखर शोभा है देखते ही बनते। रंग और गुण के अनुसार कमल कई तरह के होते। दिन भर खिले रहने वाला नील कमल के खुशबू अब्बड़ मनमोहक होते। लाल कमल के छटा घलो निराला है। बाण भट्ट के उपन्यास मा पद्म कमल के बहुत वर्णन मिलते। राज कमल के पत्ता और फूल के सुंदरता मन ला बहुत लुभाते। फूल मा फूल गेंदा फूल, हाँ भाई ये फूल है साधारण ले लेकर बड़े बड़े मन के मन तक ला लुभाते। गोंदा के पीला, नारंगी और गुथे हुए फूल के हल्का हल्का सुगंध ले घर, वाटिका, फुलवारी के शोभा बढ़ जाते। रंग और ताजगी के कारण पूजा और सजावट खातिर गोंदा फूल की मांग हर तीज त्योहार मा बहुत रही थे। नान्हे लेकन हो रजनीगंधा के फूल सफेद रंग के होते। अपन नाम ल सार्थक करत एहर रतिहा मा अपन सुगंध ले वातावरण ल महकावत रही थे। सुगंध ले भरपूर होए के कारण गजरा, हार, पुष्प गुच्छ के रूप मा एकर अब्बड़ उपयोग होते। ये फूल ले बहुत बढ़िया किस्म के सेंट माने सुगंधी घलो बनाए जाते। रजनीगंधा के फूल ला अंजनी और सुगंध राज के नाम ले भी जाने जाते। उर्दू भाषा मा गुल ए शब्बो नाम से ये रजनीगंधा पहचाने जाते। सुगंध और सुंदरता के भंडार चमेली घलो एक शोभाकारी फूल है। अपन महक ले चमेली काखर मन ला नहीं मोह ले। एकर खुशबू अतिक तेज होते कि फुलवारी मा प्रवेश करते के साथ मा दिल दिमाग ला तरोताजा कर देते। चमेली के एक जाति हरियर रंग के पत्ती वाले जूही है। एकर सफेद फूल ले माला, सुगंधित तेल और अतर बनाए जाते। ये फूल के बहार बरखा बेरा मा आते। मोंगरा, मदनबान और रेवती घलो चमेली प्रजाति के फूल है। एकर फैलाव खूब होते और बहुत सुंदर सुगंध फैलते। सेवंतीला फूल के रानी कहे जाते। हार, माला, वेणी, पुष्प गुच्छ खातिर इला उपयोग मलाए जाते। ये फूल हा सफेद, हल्का पीला और बैगनी रंग में पाए जाते और आजकल तो भाई और कतको रंग में ये सेवंती जेला गुलदाउदी घलक कैथे मिले लगे है। सूरजमुखी फूल ला सूरज देवता ले विशेष प्रेम है। फूलों की रानी कहलैया गुलदाउदी भी एकरे प्रजाति के फूल है। शरद ऋतु में खिलने वाला ये फूल है प्राचीन काल से ही कवि और साहित्यकार मन के दिल ला लुभावत रहिस है। गुलदाउदी की सुगंध ले घर अंगना के फूल क्यारी मा भंवरा मंडराए लगते। नान्हे संगवारी हो तुमन छुई मई नाम के पौधा ले जरूर शरारत करे हो। ये पौधा के पत्ती मन अतेक संवेदनशील होते कि एला छूते के साथ एकर पत्ती बंद हो जाते। फिर थोड़ी देर मा ये फिर खुल जाते। एकर फूल है बैगनी और गुलाबी रंग के होते। दिल पसंद फूल के नाम से जनैया डहलिया खूबसूरत रंग के कारण बगिया ले लेकर घर भीतर तक जगह पा चुके हैं।
कड़क धूप और गर्मी में खिलने वाला मनमोहक गुलाबी सफेद नारंगी रंग के लिली फूल ह अंगना बगीचा म सुंदरता बिखराते। लिली फूल म धीमा धीमा सुगंध होते। बच्छर भर तक फूल ले लदे रहने वाला गुड़हल लाल पीला नीला सफेद और गुलाबी रंग में पाए जाते। ये फूल म सुगंध न के बराबर होते पर एकर आयुर्वेदिक महत्व हवे। नोनी बाबू हो, अभी तक हमन पौधा में लगने वाला फूल और सुगंध ले परिचित होत रहन। कुछ पेड़ ऐसनो भी होते जे मन म खूबसूरत मन भावन फूल लगते। मन मोहने वाला सुगंध और कोमलता पारिजात जेला हर सिंगार घलो कहते ओखर बहुत खासियत है। एकर छोटे छोटे पंखुड़ी वाले फूल हल्का मोतिया रंग के होते। ये फूल टिकाऊ नहीं होए, ठंड के दिन में पेड़ के नीचे झरे हुए फूल के चादर बिछ जाते, ओखर ले आसपास के वातावरण सुगंधित हो जाते। एकर फूल के डंडी ले रंग बनाए जाते जो उन रेशम रंग के काम आते। गुलमोहर के पेड़ ह छायादार होए के साथ साथ लुभावना फूल के मालिक भी है। प्रचंड गर्मी में एकर फूल के ताजगी ह मन ला बहुत आराम देते। फूल वाले पेड़ में यह सबले अधिक भड़कीला है। पेड़ में जब फूल खिलते तो ऐसे लगते जैसे अंगरा दहकत हो। एकर सफेद पीला लाल रंग के फूल अवैया जवैया मन के आँखी में बस जाते। कनेर पेड़ में सफेद लाल गुलाबी और पीला रंग के फूल लगते। बारहों महीना फूल लगते फिर सुगंध के एमा अभाव है। फूल ले लदे पेड़ बड़ सुंदर दिखते। अपन नैसर्गिक सुंदरता ले कदम्ब के पेड़ सबला लुभा थे। बरसात माँ कदम्ब पेड़ माँ केसरिया रंग के गेंद आकार के गोल गोल फूल लगते। फूल ह मादक खुशबू ले आसपास के वातावरण ला भिंजो देते। नान्हे संगवारी हो, तुमन अपन अपन गांव माँ पलास के रुख ला देखे छो हो। एला ढाक और टेसु भी कहे जाते। एमे जौन लाल नारंगी रंग के फूल लगते वह बड़ सुंदर दिखते और आग के लपट जैसे दिखाई देते। ये फूल ले पीला रंग बनाए जाते जौन हा होली तिहार मा रंग खेले के काम आते। नोनी बाबू हो, बसंत ऋतु के साथे साथ तुहर मन के परीक्षा भी लखठिया गे है। फूल फुलवारी की ये सुगंधित दुनिया ला अपन हृदय में बसा करके तैयारी में लग जाओ और सफलता के ऊंचा कीर्तिमान स्थापित करो। मोर शुभकामना है कि तुमन हमेशा मुस्कावत रहो, बगिया में फूल जैसन खिले रहो। सफलता की सच्चा तस्वीर बन हर असंभव ला संभव बनावत रहो। संगवारी हो, अभी हमन रंग रंग के फूल और ओकर सुगंध ला मन लगा के सुनत रहें और सुंघत रहें। जिला इही तिहार के बेरा में जानना जरूरी रही से घात सुघर और ज्ञान वर्धक जानकारी देवत रही शरद कुमार गुप्ता जी हा। संगी हो, रंग और गुलाल में तहु मल्ला रंगना है और महुला रंगना है, तबाव सुनन ये गीत। मधुबन मा उड़े रे गुलाल, होली खेल थे नंदलाल। अब ये गीत ला स्वर दे संकल लाल यादव और साथी है। मधुबन माउड़े रंगुलाल सुनो संगी, होली खेल थे नंदलाल। मधुबन माउड़े रंगुलाल सुनो संगी, होली खेल थे नंदलाल। मधुबन माउड़े रंगुलाल सुनो संगी, और खेल थे नंदलाल। मधुबन माउड़े रंगुलाल सुनो संगी, और खेल थे नंदलाल। और खेल थे नंदलाल हो, और खेल थे नंदलाल हो, और खेल थे नंदलाल। मधुबन माउड़े मधुबन माउड़े रंगुलाल सुनो संगी।
संगी हो, अभी हमन सुनत रहिन मधुबन मा उड़े रंगुलाल होली खेलत हे नंदलाल, जेला स्वर दे रही से संकल लाल यादव अउकर साथी हा। हमू मन होली के रंग में रंगे रहन संगवारी हो, हम सबला ये गीत घात निकला गिस। संगी हो, तुमन जानत हो आज कहाँ रे तेरा, करो करो थोकड़ी सुड़ता करो। औ आज जन्म हो रही से भारत कोकिला सरोजनी नायडू के, तो ये प्रेरक प्रसंग आए। अवावो इही महान हस्तीला हम आज के दिन मा सुड़ता करन। भारत कोकिला सरोजनी नायडू के जन्म हैदराबाद नगर में 13 फरवरी सन 1979 के होई रही से। अविकर पिताजी के नाम अघोरनाथ चट्टोपाध्याय रहीस, जेहर नामी विद्वान रहीस। अविकर माता बराड़ा सुंदरी देवी आए, जेहा बंगला भाषा के कवित्री आए। सरोजनी नायडू एक भारतीय स्वतंत्रता कार्यकर्ता, कवि और राजनीतिज्ञ रहीस। इकर मीठ मीठ बोली, सुघर सुघर कविता और दिल लछुए के लिए भाषण के कारण ये मल्ला भारत के कोकिला कहाए और भारत के बुलबुल घलो कहाए। सरोजनी